वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों अंजला बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। माशाल्लाह आज आपके लिए मक्खी चीनी बकरियाँ लेकर आए हैं। माशाल्लाह टोटल 15 पीस है। माशाल्लाह ये चीज़ चेक करना है। जिस भाई को चाहिए अंजला गोट फार्म से रब्ता करें, ये चीज़ मंगवा लें। माशाल्लाह क्रॉस होने के मुताबिक है, कम अज़ कम 9-10 माह की। माशाल्लाह ये चीज़ चेक कर लें, ये देखें माशाल्लाह मक्खी चीनी प्योर चीज़। माशाल्लाह ये चीज़ देखें फार्म के लिए, गोट फार्म के लिए ये चीज़ चेक कर लें। माशाल्लाह ये देखें, जिस भाई को चाहिए अंजला गोट फार्म से रब्ता करें, ये चीज़ मंगवा लें। दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों का शेयर ज़रूर करें माशाल्लाह, ताकि आप अच्छी वीडियो मिल सके। ये चीज़ चेक कर लें, ये देखें टोटल 15 पीस हैं। दोस्तों खस्सी बकरियों की भी माशाल्लाह वीडियो बढ़ते हैं, हर बच्चों वाली बकरियाँ होती हैं, हर किस्म का हमारे पास माशाल्लाह जानवर होता है, मौजूद होता है। ये चीज़ चेक कर लें माशाल्लाह, ये देखें, ये चीज़ देखें माशाल्लाह नायाब चीज़ें। टोटल 15 पीस हैं। जिस भाई को चाहिए अंजला गोट फार्म से रब्ता करें, ये चीज़ मंगवा रहे। हमारी लोकेशन डेरा गाजी खान है। माशाल्लाह ये चीज़ चेक, इनके फेस देखें डबल हड्डी में माशाल्लाह आ रही है। ये चीज़ देखें माशाल्लाह बनने वाली चीज़ें, ये देखें इनके नकोड़े देखें, हर माशाल्लाह चीज़ देखें, ये देखें माशाल्लाह, ये देखें दोस्तों माशाल्लाह। आप लोग ने पढ़ना है कार्गो आल पाकिस्तान में हमारे मौजूद है। जिस भाई को चाहिए ये चीज़ मंगवा लें माशाल्लाह। ये देखें हमारे पास राजनपुरी माल होता है, अबलक में होता है, बीतल में होता है, मक्खी चीना माशाल्लाह अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ। और बच्चों वाली बकरें भी होती हैं माशाल्लाह। ये चीज़ चेक कर लें, ये देखें नायाब चीज़ें। जिस भाई को चाहिए ये चीज़ मंगवा लें माशाल्लाह। इसमें आप एक बकरा भी छोड़ दें माशाल्लाह, कुछ क्रॉस भी हो गए हैं, क्रॉस होने के मुताबिक भी माशाल्लाह। ये चीज़ चेक कर लें, ये देखें नायाब चीज़ें आ रही हैं। अभी आपको चला कर दिखाऊँ दोस्तों, इनको चारा भी डाला है माशाल्लाह, चारा भी खा लें। ये चीज़ चेक कर लें, ये देखें कार्गो आल पाकिस्तान में हमारी मौजूद है माशाल्लाह। ये चीज़ देखें, जिस भाई को चाहिए अंजला गोट फार्म से रब्ता करें, ये चीज़ मंगवा लें माशाल्लाह। ये देखें नायाब चीज़ें, ये देखें कीमत। दोस्तों इनको मैं आपको व्हाट्सएप पे बताऊंगा। मेरा कॉल नंबर है 0331 922 7888। व्हाट्सएप नंबर भी यही है, कॉल नंबर भी यही है माशाल्लाह। कार्गो आल पाकिस्तान में हमारे मौजूद है। जिस जहाँ भी कहें वहाँ भी कार्गो हो सकती है माशाल्लाह। ये देखें नायाब चीज़ें, ये अबलक में आ रही है माँ की माशाल्लाह, सारी मक्खी चीनी है माशाल्लाह। ये देखें अभी इनको चारा भी डाला, ये चीज़ चेक कर लें माशाल्लाह। ये देखें, ये देखें माशाल्लाह, इनमें अब कोई बीमार नहीं है, कोई नुक्स वाली नहीं है माशाल्लाह। ये देखें फार्म के लिए अच्छी है माशाल्लाह। इसमें आप एक बकरा भी छोड़ दें, इनमें फ़ायदा है माशाल्लाह। साल में 2 बच्चे देते हैं। ये चीज़ चेक कर लें, 2 बच्चे दे दें, सिर्फ कम अज़ कम 10 बच्चे दे दें, सिर्फ आपकी ये माशाल्लाह पत्तों की मूड़ी निकल सकती है। ये देखें, ये देखें माशाल्लाह। जिस भाई को चाहिए अंजला गोट फार्म से रब्ता करें, ये चीज़ मंगवा लें। नायाब चीज़ें दिखा रहा हूँ माशाल्लाह। ये देखें, ये देखें, ये देखें मैं भी आपको एक फिर भी चला कर दिखा दूँगा माशाल्लाह। ये मक्खी चीनी माशाल्लाह आ रही है, प्योर चीज़ माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह, ये अच्छी चीज़ है, नस्ल भी इनकी अच्छी है माशाल्लाह। इनके बच्चे भी अच्छे होते हैं, प्यारे बच्चे माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों वीडियो ख़त्म करते हैं। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।